अगर कभी भी आपने छींका होगा तो फिर आपने कई बार सुना होगा कि आपके पेरेंट्स कहते हैं शुभ शुभ, या फिर क्या कहते हैं भगवान का नाम लेते हैं जय श्री राम, या फिर ब्लेस यू कहते हैं। तो फिर इसका साइंटिफिक रीजन क्या है? तो इसका एक साइंटिफिक रीजन है। हालांकि आपके पेरेंट्स को भले ही साइंटिफिक रीजन ना पता हो, लेकिन हाँ मतलब हमारे एंसेस्टर्स फॉलो करते थे। तो इसका साइंटिफिक रीजन है कि जब भी आप छींकते हो तो आपकी हार्ट बीट रुक जाती है फॉर अ मिली सेकेंड, और यही एक्चुअल रीजन है डीप विद इन, जिसकी वजह से जब भी आप छींकते हो तो फिर आई मीन लाइक आपके पेरेंट्स कहते हैं ब्लेस यू।